देखी और एक हुक और वो दरवाजा और उसकी मौत भी वैसी हुई जैसे जैसे कोई मुझे बताना चाहता है कि उसकी मौत कैसे होगी। आ मुझे नहीं पता, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, पता नहीं ये सब क्यों हो रहा है। जब से हम वो रेस देख रहे हैं लगता है जैसे कोई मेरे आसपास है। पता नहीं ये क्या हो रहा है। आवा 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 उस बोर्ड को पत्थर से मार के दिखाओ। देखा मेरा लग गया ना। क्या कर रहे हो? किसी को लग जाएगा। यस। ओए तुम दोनों के भेजे में भूसा भरा है क्या? ये क्यों है? अच्छा यहाँ पर आओ बच्चों। जाओ जाकर वीडियो गेम्स खेलो और 1 घंटे में घर वापस आ जाओ। ओके? समझ गए? I'm so sorry, मेरी अपॉइंटमेंट थी 5 बजे की। तुम्हें हमारा मैसेज नहीं मिला? रिटर्न जो है उसके किसी पड़ोसी की मौत हो गई है। तो जो आपका और आग लग गई, ट्रक ब्लास्ट हो गया। तो मेरी अपॉइंटमेंट कोई और फ्री है मेरे लिए? 6 बजे है और शॉप 6 बजे बंद होती है तो मुझे